यहाँ पे आए हुए सभी दर्शक मित्रों को नवरस आदिवासी दिवस उजवनी समिति तहे दिल से हार्दिक स्वागत करते हैं। यहाँ पे इनवाइट किया है हमारे शीडी बसवाई चेतर भाई सर ने और आदिवासी संगठन ग्रुप की ओर से तहे दिल से हार्दिक स्वागत करते हैं। तो आइए और एक झटका क्या दोस्त क्यों बनती है ये बारिश में? हमारे दोस्तों को और मदद दीजिए राजी की ओर से जो इतने दूर दूर से आए हैं। तो आइए राजी की ओर से